نحمده ونصلي ونسلم على رسوله النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم صلاة وسلاما كثيرا كثيرا. توفیق الہی اپنے مرشد پاک کی برکت سے عشاء کی اس نشست میں فضائل ایمان کا درس چل رہا ہے. اللہ تعالیٰ اس درس کی برکت سے ہمارے ایمان کی حفاظت فرمائے اور موت تک قبر تک اللہ ہمارے ایمان کو سلامت رکھے. ایمان کی حفاظت کے ذرائع پر بات چل رہی ہے. اس میں مجدد تھانوی رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ متقدمین نے صحبت نیک کو فرض کہا ہے. میں ترقی کر کے کہتا ہوں اور بقسم کہتا ہوں کہ صحبت نیک فرض نہیں بلکہ فرض عین ہے. اور فی زماننا حفاظت ایمان کا جو سب سے بڑا ذریعہ ہے وہ نیک صحبت ہے. اس نیک صحبت میں آنے کے بعد انسان کا ایمان سب سے زیادہ محفوظ ہو جاتا ہے. اور اگر نیک صحبت سے وابستہ نہیں ہوتا تو پھر انسان کا ایمان خطرے کے اندر رہتا ہے، ایمان ڈگمگاتا رہتا ہے. اس پر گزشتہ کل جو بات چل رہی تھی جس میں فرمایا کہ آج کل افعال رذیلہ کا ہر شخص شکار بنا ہوا ہے، برے اخلاق، برے افعال، بری عادات، اور اس کا زیادہ تر سبب اہل اللہ کی صحبت سے محروم ہونا ہے. صحبت بڑی چیز ہے، اس کی قدر اس لیے نہیں رہی کہ آخرت کی فکر نہیں رہی. یعنی جس چیز کی انسان کو فکر ہوتی ہے تو اس چیز کے حصول کے اندر لگ جاتا ہے. دنیا کے اندر دیکھتے ہیں کہ کسی کو پتہ چل جائے کہ بھائی فلاں کام کے اندر نفع زیادہ ہے، فلاں بزنس جو ہے وہ بہت اچھا ہے، تو آدمی پیچھے لگ جاتا ہے، معلومات کرتا ہے اور پھر اس کے ذرائع کو اختیار کرتا ہے کس وجہ سے، نفع کے لیے، فائدے کے لیے. تو اسی طرح سے اگر کسی کے دل میں نیک صحبت کی قدر و منزلت آ جائے، اور وہ جب آئے گی کہ جب اپنے ایمان کی قدر و منزلت ہو کہ میرا ایمان کتنا قیمتی ہے، اس کی حفاظت کہاں پر ہوگی. آدمی کے پاس سونا چاندی ہوتا ہے نا، مال و دولت، سونا چاندی، اسے کس طرح حفاظت سے تجوریوں کے اندر بند کر کے رکھتا ہے. اس وجہ سے کہ قیمتی چیز ہے، وہ کوئی ایسی چیز نہیں ہے کہ ہاتھ میں اٹھا کر اسے گھوما جائے، بلکہ اسے کہیں بند کر کے چھپا کر اسے رکھا جائے. تو اسی طرح سے جیسے انسان اپنے مال و دولت کی، سونا چاندی کی قدر کرتا ہے، اسے حفاظت کے ساتھ رکھتا ہے، اسی طرح سے ایمان کی حفاظت بھی ہے. اور اس ایمان کی حفاظت کا جو ذریعہ ہے وہ نیک صحبت ہے، وہ اللہ والوں کی صحبت میں جانا ہے. اسی لیے کہ اللہ والے فرماتے ہیں کہ دنیا میں انسان کو جس چیز کی ضرورت ہوتی ہے وہ وہیں سے جا کر وہ چیز خریدتا ہے. مثلا اگر اسے کپڑا خریدنا ہے تو کپڑے والے کی دکان پر جائے گا، اسے اگر سبزی لینی ہے تو سبزی والے کی دکان پر جائے گا، اسے گوشت لینا ہے تو گوشت والے کی دکان پر جائے گا. ایسا نہیں ہوتا کہ اسے سبزی لینی ہو چلا جائے کپڑے والے کی دکان پر، اور کپڑا لینا ہو تو چلا جائے سبزی والے کی دکان پر. اسے پتا ہے کہ یہ چیز وہاں سے ملے گی، وہیں پر جانا ہے اور وہیں پر آدمی جاتا ہے. اسی طرح سے دنیا میں انسان کے آنے کا جو مقصد ہے وہ اللہ کو پانا ہے، وہ اللہ کی نسبت اور معرفت کو حاصل کرنا ہے. اور وہ اللہ کی نسبت اور معرفت جہاں سے حاصل ہوگی وہ اللہ والے ہیں، اللہ والوں کی صحبت ہے. تو پھر اسے اللہ والوں کی صحبت میں جانا چاہیے. اس کے بغیر اگر وہ ساری زندگی سرگردہ رہے گا لیکن اسے یہ نسبت اور معرفت کی دولت حاصل نہیں ہوگی. بے رفیق ہر کے شد در راہ عشق، عمر بگزشت نشد آگاہ عشق، کے بغیر رہبر اور رفیق کے اگر اس راستے کو طے کرے گا
तो जिंदगी तो गुजर जाएगी लेकिन इस रास्ते में कामयाब नहीं होगा, इस रास्ते के रुमूज से वाकिफ नहीं होगा जब तक कि किसी रहबर का दामन न पकड़े। इसलिए किताबों में वाक्य आता है कि एक बादशाह था, तो बादशाह को शौक पैदा हुआ कि कीमिया सीखनी चाहिए। अब कीमिया कहते हैं कि ऐसी जड़ी बूटियां होती हैं कि जिसके जरिए से आदमी सोना बना लेता है, लेकिन बादशाह की जिद, बादशाह को हालांकि क्या जरूरत है, जिसे अल्लाह ने बादशाह दी हो उसे भला बकेड़े में पढ़ने की क्या जरूरत, लेकिन वही बादशाह की जिद जो है मशहूर है, राजहट बड़ी मशहूर है बादशाहों की जिद, कि जब बादशाह अपनी जिद पर आ जाते हैं तो फिर ना मालूम क्या कुछ तहो बाला करके रख देते हैं, या किसी को बर्बाद कर देते हैं या खुद बर्बाद हो जाते हैं, ये उनकी जिद होती है, उनका इनाद होता है। तो अपने वुजरा को कहा, दरबारियों को कहा कि भी तलाश करो कौन ऐसा बंदा है जो कीमिया बनाना जानता हो, उस बंदे को लेकर आओ, मुझे कीमिया सीखनी है। अब वो तलाश में लग गए, पता चला कि जंगल में एक बूढ़ा झोपड़ी के अंदर रहता है, ये कीमिया बनाना जानता है। तो बादशाह ने उसको बुलाया अपने दरबार में और बुलाकर पूछा कि तुम्हें कीमिया आती है? कहा नहीं हुजूर, मुझे तो कीमिया नहीं आती, अगर मुझे कीमिया आती होती तो मैं ऐसा झोपड़ी में रहता, इतना मखलूकुल हाल होता, भला फिर तो किसी आलीशान महल में मैं भी रहता। बादशाह ने कहा बात तो सही कह रहा है, कहा कि छोड़ दो, तो छोड़ दिया। लेकिन उसकी जिद थी ना बादशाह की जिद, कि जिद पूरी होनी चाहिए, तो बंदा तलाश करो। फिर तलाश में लग गए, तो तलाश करते करते फिर के वहीं आकर सुई अटकी, कहा कि हुजूर अगर जानता है तो यही शख्स जानता है, इसके अलावा कोई नहीं जानता, हमें तो कोई और नजर आता नहीं है, लेकिन ये आपसे छुपा रहा है। तो बादशाह ने यह किया कि भेस बदला और भेस बदल के उस जंगल में चला गया जहां उसकी झोपड़ी थी, और उसकी झोपड़ी के आसपास रहने लगा, उसकी खिदमत करने लगा, कभी जाता है कुछ खिला पिला के आ जाता है, उसके पांव दबाता है, उसकी खिदमत करता है, उसका सामान इधर उधर करता है। अब वो बूढ़ा कुछ कहता भी है कि बेटा तू ये खा ले वो खा ले, कहता नहीं मुझे तो बस, उसे अब्बा अब्बा कहने लगा कि अब्बा मुझे तो आपसे मोहब्बत है। बूढ़ा बड़ा मुतासिर हुआ कि बड़ा फरमाबरदार ये नौजवान है कि इतनी मोहब्बत करता है, इसे किसी चीज की जरूरत भी नहीं है। तो एक दिन वो बूढ़ा कहने लगा कि बेटा बात यह है कि मेरा तो मरने का वक्त करीब है, अब कब्र की मंजिल करीब है, तो मुझे कीमिया बनाना आती है, अगर मैं मर गया तो ये सारा फन मेरे साथ कब्र में चला जाएगा, तो मैं चाहता हूं कि तुम मुझसे ये कीमिया बनाना सीख लो, मैं तुम्हें समझा देता हूं किस किस चीज को मिलाने से क्या करने से ये कीमिया बनती है। कहने लगा नहीं अब्बा मुझे ये चीज नहीं सीखनी, मुझे तो आपसे मोहब्बत है, बस मैं सीख कर क्या करूंगा। बूढ़ा को और भी यकीन हुआ कि भाई बड़ा मुखलिस आदमी है, तो बूढ़ा उसका हाथ पकड़ के जंगल में ले गया और जंगल में जाकर उसे जड़ी बूटियां दिखाई कि ये है और क्या तरकीब है जो भी होगी। बस उसके बाद में देखा कि वो नौजवान तो गायब हो गया और वो अपने महल में पहुंचा और महल में जाकर अपने सिपाहियों को कहा बूढ़े को उठा लाओ। बूढ़े को उठा लाए, उसको बादशाह के सामने पेश कर दिया। बूढ़ा देखकर पहचान लिया कि ये वही है। तो इसने पूछा कि तुम्हें कीमिया आती है? उसने कहा जी आती है। तो कहा कि पहले क्यों इनकार किया था, पहले जब बुलाया था तो क्यों इनकार किया था? तो उस बूढ़े ने कहा कि हुजूर कीमिया सीखने के लिए किसी की खिदमत करनी पड़ती है, किसी के पांव दबाने पड़ते हैं, इस तरह तख्त पर बैठकर कीमिया नहीं आती। तो ये वाकया बयान करके मुजद्दिद थानवी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते थे कि भाई अल्लाह वाला बनने के लिए, अल्लाह की निस्बत और ताल्लुक को हासिल करने के लिए किसी की जूतियां सीधी करनी पड़ती हैं, किसी की जूतियों में अपने को पामाल करना पड़ता है, इसके बगैर अल्लाह की निस्बत और मार्फत हासिल नहीं होती। कि दुनिया की कीमिया सीखने के लिए तो इंसान किसी की खिदमत करे, किसी के पांव दबाए, और आखिरत की कीमिया को सीखने के लिए किसी की खिदमत ना करनी पड़े,
और हकीकत यही है कि जब तक इंसान किसी के पास जाकर अपनी अना को पामाल नहीं करता, ये मैं अंदर से नहीं निकलती, उस वक्त तक उसके अंदर की खराबियां भी दूर नहीं होती। जब तक उसके अंदर की मैं भरी हुई है ना, हर काम में मैं, बस मैं सबसे अच्छा, मेरा काम सबसे अच्छा, मेरी बात सबसे अच्छी, मैं सबसे बड़ा रहूं, मेरी बात ऊंची रहे, मेरा मर्तबा बुलंद रहे, उस वक्त तक कुछ हासिल नहीं होता। हासिल अगर कुछ होता है अपने को मिटाने से होता है, बड़ा बनने से हासिल नहीं होता, छोटा बनने से हासिल होता है। कि अल्लाह के रास्ते में अपने को मिटा दे, किसके लिए मिटा दे, अल्लाह के लिए मिटा दे, फिर नतीजा क्या होगा? नतीजा ये होगा जो अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाया, मन तवाज़अ लिल्लाह रफ़अहुल्लाह, कि जो अल्लाह के लिए तवाज़ु इख्तियार करे, आजिज़ी इख्तियार करे, अल्लाह के लिए अपने को मिटा दे, दुनिया के लिए नहीं, बड़ा बनने के लिए नहीं, किसी मनसब की चाहत के लिए नहीं, अल्लाह के लिए अपने को मिटा दे, रफ़अहुल्लाह, अल्लाह से रफ़त और बुलंदी अता फरमाता है। और जो फिर अल्लाह के लिए अपने को मिटा देता है, फिर वो रफ़त और बुलंदी जो उसे मिलती है वो मिन जानिब अल्लाह मिलती है। और जो चीज़ अल्लाह किसी बंदे को अता करता है, फिर उसके अंदर किसी का दखल नहीं होता, किसी की कोशिश और काबिश का दखल नहीं होता। फिर जो चीज़ अल्लाह अता करता है, अल्लाह उसकी हिफाजत भी करता है। फिर वो ऐसी नेमत होती है कि वो इज्जत, वो एहतराम, वो उसका कमाल, उससे कोई छीन भी नहीं सकता, क्योंकि वो अल्लाह ने उसे अता की है, वो अपने कसब से उसने वो चीज़ हासिल नहीं की, मिन जानिब अल्लाह वो चीज़ उसे मिली है। अब उसका जो बका है वो अल्लाह की तरफ से है, इसलिए कोई छीनना चाहे उसे छीन नहीं सकता। तो इसलिए बात ये चल रही है कि सोहबत बड़ी चीज है। फरमाते मुजद्दिद थानवी रहमतुल्लाह अलैह, लेकिन इसकी कदर लोगों के दिलों में नहीं रही, इसकी कदर नहीं रही, और उसकी वजह यह है कि आखिरत की फिक्र नहीं रही। पहले आखिरत की फिक्र होती थी ना, तो लोग सोहबतों में जाते थे, अपने आप को बदलते थे, फिक्र होती थी कि अल्लाह के सामने जाएंगे तो क्या बनेगा, अल्लाह को जवाब देना है। और आज दुनिया की चाहत, दुनिया की मोहब्बत इस दर्जे दिल के अंदर घर कर चुकी है कि मरना और दुनिया को छोड़ना तो याद ही नहीं रहा। तो जब ये अपने आप से कभी इंसान नहीं कहता कि तूने दुनिया से जाना है, तूने अल्लाह के सामने पेश होना है, सब कुछ यहीं रह जाना है, तो अल्लाह को क्या जवाब देगा? नहीं, कभी अपनी जवाबदेही का फिक्र नहीं है। यही वजह है कि इंसान झूठ बोलता है, धोखा देता है, मिलावट करता है, लोगों का हक गसब कर लेता है, बहनों की मीरास पे कब्जा कर लेता है, कर्ज लेके वापस नहीं करता। किस वजह से? कि उसको अल्लाह के सामने पेशी याद नहीं है। अगर अल्लाह के सामने पेशी याद हो तो फिर इस दुनिया से दिल उसका सर्द हो जाता है, फिर दुनिया के अंदर दिल नहीं लगता। और ये चीज भी नेक सोहबत के अंदर इंसान को हासिल होती है कि फिर उसे कोई बहकाना भी चाहता है तो उसे बहका नहीं सकता। जैसे वाकई आता है ना, हजरत अब्दुल्लाह इब्न उमर रजी अल्लाह अन्हु कहीं सफर में थे, कहीं जंगल में जा रहे थे, देखा कि एक चरवाहा बकरियां चरा रहा है, तो उससे कहा कि भाई बकरी का दूध निकाल कर हमें पिला दो। कह लगा कि बकरी मेरी नहीं है, बकरी का मालिक मैं नहीं हूं, तो मैं आपको दूध कैसे पिला सकता हूं? अब ये क्या है तो चरवाहा, बकरी चराने वाला, लेकिन उसके दिल में अल्लाह का डर और खौफ है। किस वजह से है? कि मैंने अल्लाह को जवाब देना है। तो कहता है ये बकरियां मेरी नहीं है, तो मैं दूध कैसे पिला दूं आपको? तो अब्दुल्लाह इब्न उमर रजी अल्लाह अन्हु ने उससे कहा, उसका इम्तिहान लिया, अच्छा भाई फिर ऐसा करो कि तुम एक बकरी हमें बेच दो, और उसके मालिक से कह देना कि जंगल में एक भेड़िया आया था, भेड़िया बकरी को खा गया, तो इसका मालिक क्या कहेगा? हमारी भी जरूरत पूरी हो जाएगी, तुम्हें भी पैसे मिल जाएंगे। तो जब ये बात कही, उसके दिल पर ऐसी ये बात लगी कि जोर जोर से चिल्लाने लगा, फ़ाइनल्लाह फ़ाइनल्लाह, अरे ये आपने कैसी बात कर दी, अल्लाह कहाँ गया, अल्लाह कहाँ है, यानी तुम्हें ये मालूम नहीं कि अल्लाह देख रहा है? फ़ाइनल्लाह, अल्लाह के होते हुए तुम ऐसी बात करते हो कि बकरी मैं तुम्हें बेच दूं और मालिक से जाकर मैं ये कह दूं कि जी उसको तो भेड़िया खा गया। यह है अल्लाह का डर और खौफ। इस बात से इतने मुतासिर हुए कि एक बकरियों का रेवड़ खरीदा,
और वो रेवड़ खरीद कर उसकी मिल्क में दे दिया कि जाओ अपनी बकरियां रखो, अपनी बकरियों को चराओ। अब ये है अल्लाह का डर और खौफ। तो ये किस तरह से पैदा होता है? फिक्र आखिरत से पैदा होता है, और फिक्र आखिरत नेक सोहबत के अंदर पैदा होती है। इन सारी चीजों का आपस के अंदर जोड़ है। हर काम को करते हुए हर कौल उसके जबान से निकलने वाला हर लफ्ज, हर कौल और फेल पहले सोचता है कि अल्लाह को क्या जवाब दूंगा, इस काम के करने से अल्लाह राजी होगा या नाराज होगा। ये अपने आप से मुकालमा करता है। अगर दिल अंदर से ये कहता है कि अल्लाह राजी होगा तो वो काम कर लेता है, और दिल अंदर से ये कहे कि अल्लाह नाराज होगा तो वो काम छोड़ देता है। एक अंदर एक खटक लगी रहती है, एक अंदर वो दस्तक देता रहता है कि देख अल्लाह नाराज ना हो जाए, देख अल्लाह नाराज ना हो जाए। फिर वो जिंदगी कितनी कीमती जिंदगी बनती है कि जिसकी बुनियाद नेकी और तकवा पर होती है, और अल्लाह के यहाँ जितने भी इनामात हैं वो नेक लोगों के लिए। जन्नत किसके लिए? और इज्जत लिल मुत्तकीन, अल्लाह से डरने वालों के लिए जन्नत है। तो फरमाते हैं कि फिक्र आखिरत में रहने वाला कभी अपने को मुस्तगनी नहीं समझ सकता कि मुझे किसी चीज की जरूरत नहीं है। नहीं, वो नेक सोहबत का मोहताज समझेगा, वो नेक सोहबत से मुस्तगनी नहीं होगा। फिर आगे वही बात हजरत ने बयान फरमाई, फरमाया कि मैं तो इस जमाने में अहलुल्लाह की सोहबत को फर्ज ऐन कहता हूं। यानी एक है फर्ज, और एक उससे बढ़कर अगर कोई दर्जा है वो फर्ज ऐन का है, कि मैं इसको फर्ज ऐन कहता हूं। इसी वजह से कि न आखिरत की फिक्र इंसान के अंदर पैदा होती, न उसके अखलाक और आमाल की इस्लाह होती। हर चीज की दुरुस्ती के अंदर अगर दखल है तो इंसान को नेक सोहबत का दखल है, इसके बगैर वो चीज हासिल नहीं होती। और जब आदमी नेक सोहबत में जाता है, डॉक्टर अब्दुल रही साहब आदमी नबर अल्लाह मरकदहू फरमाते थे कि उस नेक सोहबत में जब वो जाता है, सबसे पहली चीज जो उसे महसूस होती है, उसे अपने अंदर की खराबियां नजर आने लगती हैं। क्योंकि वो आईना है ना, अहलुल्लाह का जो कुलूब है वो साफ और शफाफ है। उस साफ शफाफ आईने के अंदर जब आदमी अपना चेहरा देखता है, तो उसे अपना चेहरा देखने पर उसके अंदर चेहरे के दाग धब्बे नजर आते हैं। क्या देखता है कि मेरे चेहरे पे कोई दाग धब्बा तो नहीं है? मगर आईना कोई ना देखे तो क्या नजर आएगा? तो जब तक नेक सोहबत से ये दूर था, उसे वो दाग धब्बे नजर नहीं आ रहे थे। लेकिन जब नेक सोहबत में जाने लगा, नेक सोहबत में बैठने लगा, उसे अंदर के दाग धब्बे नजर आने लगे। अब उसे एहसास हुआ कि अरे, मैं तो बड़ा पारसा समझता था, मैं तो बड़ा अपने आप को नेक समझता था। आज पता लगा कि मेरे अंदर कितनी खराबियां हैं, कितनी खामियां मेरे अंदर मौजूद हैं। फिर उसे फिक्र होती है कि इसकी इसलाह करनी चाहिए। एक आदमी के हाथ मैले हो जाए और वो हाथों को कभी देखे ही नहीं कि मेरे हाथ मैले हैं, तो उसे धोने की फिक्र नहीं होगी। लेकिन अगर उसे ये एहसास हो जाए कि मेरे हाथ गंदे हैं, मैले हैं, फौरन फिक्र होगी कि ये नजाकत बर्दाश्त नहीं हो रही। इसी तरह से जो गुनाहों की आलूदगी दिल के अंदर होती है, ये दिल मैले होते हैं, दिल आलूदा होते हैं। नेक सोहबत में जाने के बाद उसे पता चलता है कि अरे, मैं तो समझता था कि बड़ा पारसा, बड़ा पाक था, आज पता चला कि बहुत मैल कुचैल के अंदर लिपटा हुआ हूं, बहुत आलूदगी के अंदर लिपटा हुआ हूं। तो फिर उसे यह फिक्र होती है कि इस आलूदगी को दूर करना चाहिए। फिर उसका जरिया वो अल्लाह वालों से पूछता है, इसका जरिया क्या है? उसे बताते, भाई तौबा है, पक्की सच्ची तौबा है। तौबा का तरीका बताते हैं कि किस तरीके से तौबा करनी है, फिर उस तौबा की हिफाजत किस तरीके से करनी है। याद रखिए कि ये तौबा का रास्ता भी नेक सोहबत में खुलता है, और तौबा की हिफाजत भी नेक सोहबत से होती है, वरना अपने तौर पर आदमी अगर कोशिश करे कामयाब नहीं होता। तो अल्लाह ताला से दुआ करनी चाहिए, अल्लाह हमें नेक सोहबतों की कदरदानी की तौफीक अता फरमाए, अपने लिए, अपनी औलाद के लिए,
ہم نیک صحبتوں کا اہتمام کرنے والے بنے اور بری صحبت سے اللہ ہماری حفاظت فرمائے. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاۃ والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین اللهم صل علی سیدنا مولانا محمد وعلی آل سیدنا مولانا محمد وبارک وسلم. ربنا آتنا فی الدنیا حسنا وفی الآخرة حسنا وقنا عذاب النار. ربنا اتمم لنا نورنا واغفر لنا انك على كل شيء قدير. اللهم اعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم وفقنا لما تحب وترضى من القول والعمل والفعل والنية والهدى انك على كل شيء قدير. اللهم ارزقنا حبك فحب حبيبك صلى الله عليه وسلم. اللهم ارزقنا شهادة في سبيلك واجعل موتنا ببلد رسولك. يا الله يا رحمن يا رحيم يا كريم يا ارحم الراحمين يا اكرم الاكرمين. يا الله ہمارے گناہوں کو معاف فرما, خطایا سے درگزر فرما. یا اللہ اپنی محبت معرفت عطا فرما, اپنی رضا والی زندگی نصیب فرما, رضا والے کاموں کی یا اللہ توفیق عطا فرما. یا اللہ نیک صحبتوں کا اہتمام کرنے والا بنا, بری صحبتوں سے یا اللہ ہماری حفاظت فرما. یا اللہ ذکر و فکر والی حیات طیبہ ہمیں نصیب فرما, کثرت ذکر دوام طاعت کی یا اللہ توفیق عطا فرما. یا اللہ سب کے علم میں عمل میں رزق میں خوب خیر و برکت فرما, ابواب رزق یا اللہ کشادہ فرما, رزق حلال عطا فرما, آسان عطا فرما, برکت والا عطا فرما. یا اللہ رزق ظاہر بھی عطا فرما, رزق باطن بھی عطا فرما, نیکی اور طاعت کا رزق عطا فرما, اپنی محبت اور معرفت کا یا اللہ رزق عطا فرما. یا اللہ کبھی کسی کو مخلوق کا محتاج نہ بنا, اولاد کا محتاج نہ بنا, استاد جار کا دست نگر نہ بنا, ہمیشہ اپنے در کا سائل اور بھکاری بنا, اپنے در کا منگتا اور سوالی بنا. یا اللہ اپنے غیر سے ہماری امیدوں کو قطع فرما, اپنی ذات عالی کا یقین ہمارے دلوں میں پیدا فرما. یا اللہ ہر امید کو تیری ذات سے وابستہ کرنے والا بنا. یا اللہ ایمان کی ترقی اعضا کی سلامتی عطا فرما, ہر محتاجی معذوری سے یا اللہ ہماری حفاظت فرما. یا اللہ ہمارے ملک پر اپنی رحمتوں کا نزول فرما, اس ملک کو امن کا سلامتی کا گہوارہ بنا. یا اللہ ہر قسمی بد امنی بے چینی بے سکونی کو دور فرما, ہر قسمی دہشت گردیوں سے فرقہ واریت سے مذہبی منافرت سے اس ملک کی حفاظت فرما, اس ملک میں رہنے والوں کی حفاظت فرما. یا اللہ مہنگائی کے گرانی کے عذاب سے نجات عطا فرما, سب کے گزر بسر کو یا اللہ آسان فرما, سب کے سفید پوشی کے برم کو قائم فرما. یا اللہ کسی کو مخلوق کے آگے رسوا نہ فرما, مخلوق کے آگے سوال کی ذلت سے بچا, عزت آبرو والی زندگی عطا فرما, ستاری والی زندگی عطا فرما. یا اللہ سب کے گھروں میں خوشیاں راحتیں نعمتیں برکتیں عطا فرما, سب کی اولادوں کو یا اللہ نیک صالح بنا, آنکھوں کی ٹھنڈک بنا, والدین کے لیے راحت کا ذریعہ بنا, والدین کو اولاد کی خوشیاں دیکھنا نصیب فرما. یا اللہ جو بے اولاد ہیں نیک صالح اولاد عطا فرما, جو اولاد نرینہ چاہتے ہیں نیک صالح بیٹے عطا فرما. یا اللہ جو بچے بچیاں بے نکاحے بیٹھے ہیں, یا اللہ ان کے لیے نباہ والے جوڑ کے رشتے عطا فرما. تمام والدین کو اس فریضے سے سبکدوش فرما, والدین کی آنکھوں کو ٹھنڈک اور راحت عطا فرما. یا اللہ ہماری اس مسجد کی توسیع و تعمیر کے مرحلے کو آسان فرما, دار القرآن کا قیام آسان فرما. یا اللہ اسے مرکز ہدایت بنا,
یہاں سے دین کے قرآن کے فیضان کو سارے عالم میں جاری و ساری فرما. یا اللہ اس کی ہر ضرورت کو از غیب پورا فرما. اس کے مغربی سمت کے مکانات کا وصول بھی آسان فرما. ہر قسم کے موانے سے رکاوٹوں سے حفاظت فرما. ادائیگی کا غیب سے انتظام فرما. اپنے مخلص بندوں کے قلوب کو یا اللہ متوجہ فرما. یا اللہ جو بھی اس کے معاونین ہیں خادمین ہیں یا اللہ انہیں دنیا آخرت میں اس کی جزا عطا فرما, دارین کی بھلائیاں عطا فرما. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم وجزا الله عنا محمدا صلى الله عليه وسلم ما هو اهله وصلى الله تعالى وسلم على النبي الكريم آمين برحمته.